बहुत लोगों को छाती में बराबर कफ पैदा होता रहता है, छाती में पैदा होता है, वो नाक से गिरता है, मुँह से गिरता है, बराबर कफ का प्रबंधता बना ही रहता है, श्लेष्मा आते ही रहता है और रुकने का नाम नहीं। तो कफ प्रोडक्शन होने का वजह एलर्जी है। जैसे अपने आँख में अगर उँगली लग गया या कोई धूल धक्कड़ आ गया तो अचानक से, क्योंकि आँख तो कच्चा ऑर्गन टाइप का है, वो अपने शरीर में उस तरह का कफ प्रोडक्शन शुरू होगा क्योंकि अंदर इन्फ्लेमेशन हो रहा है और बहुत कफ प्रोडक्शन होता है। इसको रोकने के लिए, निजात पाने के लिए दवाई का तो अंत नहीं रहता है, दवाई बराबर चलते रहता है, जब बंद करते हैं तब और ज़्यादा बढ़ जाता है। नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, एलर्जी अजमा सेंटर कोलकाता की ओर से। बहुत लोगों को छाती में बराबर कफ पैदा होता रहता है, छाती में पैदा होता है, वो नाक से गिरता है, मुंह से गिरता है, बराबर कफ का प्रबंधता बना ही रहता है, श्लेष्मा आते ही रहता है और रुकने का नाम नहीं है। हर महीने में एक बार दो बार एंटीबायोटिक का कोर्स ये सारा चीज़ लेना पड़ता है। डॉक्टर साहब लोग एंटी एलर्जिक्स देते हैं, कफ सिरप्स देते हैं, लेकिन वो दवाई लेने पे फौरी तौर पर कम रहता है और फिर दवा का इफ़ेक्ट ख़त्म होने से फिर वैसे का वैसे ही है। कुछ लोगों को साँस का भी तकलीफ़ इसमें आ जाता है। तो इस तरह ये जो कफ प्रोडक्शन अचानक से हो जाता है, तो कफ प्रोडक्शन होने का वजह एलर्जी है। जैसे अपने आँख में अगर उँगली लग गया या कोई धूल धक्कड़ आ गया तो अचानक से, क्योंकि आँख तो कच्चा ऑर्गन टाइप का है, उसमें अचानक से बहुत सारा पानी आना शुरू होता है। एलर्जी जो हम लोग जनरली जानते हैं, शरीर में दापड़-दापड़ होना या आँख ठोठ फूल जाना, बदन में नोचनी होना, ये सारा चीज़, यही चीज़ जब हम अपने रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अब लोअर या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ये सारा चीज़ होगा तो अपने शरीर में उस तरह का कफ प्रोडक्शन शुरू होगा क्योंकि अंदर इन्फ्लेमेशन हो रहा है, प्लस नोचनी हो रहा है। तो अपन ये भी समझ सकते हैं कि जो बदन में जो नोचनी और अर्टिकेरिया हो रहा है, वही अगर छाती के अंदर होगा तो दबाव सा महसूस होगा, चेस्ट टाइटनेस महसूस होगा और बहुत कफ प्रोडक्शन होता है। इसको रोकने के लिए, निजात पाने के लिए दवाई का तो अंत नहीं रहता है, दवाई बराबर चलते रहता है, जब बंद करते हैं तब और ज़्यादा बढ़ जाता है कफ होना, पैदा होना। इसको पहचान करना होगा, इसको खोजना होगा किन किन चीज़ों से हो रहा है। तो ब्रॉडली जब भी देखेंगे इसका, कहीं भी इलाज के लिए कुछ भी करेंगे तो ब्रॉडली देखेंगे एंटीहिस्टामिन या एंटी एलर्जिक दवाइयों का मेन बातचीत रहता है इसमें, कि वही दिया जाता है। तो अपने को खोज के निकालना है। वो तो नॉन स्पेसिफिक हुआ कि एलर्जीज़ हो रहा है, एंटी एलर्जिक भी है, न्यूट्रलाइज़ होके फॉर द टाइम बिंग रिलीफ दे दिया। लेकिन परमानेंट सॉल्यूशन के लिए अगर खोजना है तो हम लोगों को स्किन में मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट करके पहचान करना होगा किन-किन चीज़ों से एलर्जी हो रहा है। वो पहचान जब हो जाएगा तो उसके बेसिस में ही उस पेशेंट के लिए स्पेसिफिकली टेलर मेड वैक्सीन बना के जीभ के नीचे ड्रॉप्स देते हैं। वो लेने से धीरे-धीरे बॉडी में जब इम्यूनिटी, रोग प्रतिरोध क्षमता बढ़ जाएगा, तो इन सब चीज़ों के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता जब शरीर में हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली नॉर्मली इन चीज़ों से निजात पाया जा सकता है। आज के लिए इतना ही, और जिनको वीडियो पसंद आया हो वो लाइक करेंगे। ये परिसेवा अगर लेने का ज़रूरत पड़े तो मैं कोलकाता में शियालदह स्टेशन से वॉकिंग डिस्टेंस मौलाली मज़ार और इंटेली सिनेमा हॉल के बीच में बैठता हूँ। आप नीचे दिए गए नंबर में अपॉइंटमेंट लेके आके ये परिसेवा ले सकते हैं। जो नए बंधु हैं उनको मैं आग्रह करूँगा सब्सक्राइब ऑल बटन प्रेस करने के लिए, और जो पुराने बंधु लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर कर रहे हैं उनको मैं अशेष धन्यवाद देता हूँ। आज के लिए इतना ही। मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, कोलकाता एलर्जी अजमा सेंटर की ओर से।